गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स एंड टुडे लेट अस कंटिन्यू विद अ न्यू चैप्टर चैप्टर 12 की हाइड्रोकार्बन्स इन दैट वी हैव टू स्टडी द फर्स्ट हाइड्रोकार्बन एल्केन्स लास्ट टाइम वी हैव कंप्लीटेड चैप्टर 12 ए ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इन विच ऑलरेडी वी हैव इंट्रोड्यूस्ड द कॉन्सेप्ट ऑफ हाइड्रोकार्बन So in this particular chapter, the first hydrocarbon alkanes. So let us understand or define alkanes. Alkanes are saturated hydrocarbons which contain carbon-carbon single bond. As you can see here, a simple structure for alkanes can be shown like this: hydrocarbons which will contain carbon-carbon single bonds. That means in which the four valences of carbons are satisfied by single covalent bond, which is called tetravalency. The general formula of alkanes is CnH2n+2, where n stands for here. This n at the base of this stands for नंबर ऑफ कार्बन एटम और ये जो n यहाँ पे है मल्टीप्लाइड बाय 2 एट द बेस ऑफ h दिस n स्टैंड्स फॉर नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स अंडरस्टूड नाउ अल्केन्स को हम लोग पैराफिन्स भी बोलते हैं बिकॉज उनका रिएक्टिविटी बहुत ही कम होता है दैट मीन्स दे आर लेस रिएक्टिव That's why they are called as paraffins. Now after this, when we have already introduced the general formula for alkene that is CnH2n+2, and now we will substitute the values for n, that is n is equal to 1, 2, 3. Okay, and now we are going to write down the homologous series for alkenes. Now homologous series also we have already introduced in the last chapter. Now here we are going to study the homologous series of alkanes with general formula CnH2n+2. So now here when we substitute n is equal to 1 in this general formula we get the first member in this homologous series. We get the first member of the alkene family that is methane. Okay. Now, once you get the molecular formula for an alkene, and here it is methane, they can ask you to write down the structural formula. Now, how to write down structural formula also we have studied. Okay, structural formula will indicate the linkage between the atoms present in the molecule. How the atoms are linked with each other, कैसे linked होते हैं atoms, that will be understood by structural formula. So here carbon atom is linked to 4 hydrogen atom by single covalent bond. Second member आता है homologous series में alkene family के लिए n is equal to 2 ethane. ठीक है? n is equal to 2 substitute करेंगे यहाँ पे आपको C2H6 ethane मिलेगा और यहाँ पे स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ऑफ इथेन देन द नेक्स्ट वन विल बी प्रोपेन एंड इज इक्वल टू 3 प्रोपेन ठीक है ये है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला प्रोपेन का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला C3H8 ये हो गया उसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला और ब्यूटेन C4H10 ये हो गया ब्यूटेन का स्ट्रक्चरल फॉर्मूला सो एवरीवेयर इन द स्ट्रक्चरल फॉर्मूला यू कैन सी दैट द कार्बन एटम्स are having 4 covalent bonds. That means the tetravalency of carbon atoms are satisfied by single covalent bond. That's why these are all examples of alkenes. Now we continue to the very important concept in alkenes, that is isomerism. Now what is the meaning of isomerism? The phenomena in which the compounds are having same molecular formula but different structural formula.
जो कंपाउंड्स के लिए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहेगा लेकिन उनके स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो है वो डिफरेंट होते हैं, तो वो फिनोमेना को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोमेरिज्म। और वो स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोमर्स। आइसोमर्स तो देखते हैं अभी हम लोग फर्स्ट एग्जांपल। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट आइसोमेरिज्म में हमको मेंशन करना होगा कि अल्केन व्हिच आर हैविंग मोर देन थ्री कार्बन एटम्स, जो अल्केन्स में तीन कार्बन एटम से ज्यादा कार्बन एटम्स होते हैं वो ही अल्केन्स आइसोमेरिज्म एग्जिस्ट कर पाते हैं, उनमें हमको आइसोमेरिज्म दिखता है। तो यहाँ पे फर्स्ट एग्जांपल हम लेंगे अभी, फर्स्ट एग्जांपल इज ब्यूटेन C4H10। नाउ लेट अस गो द डिफरेंट आइसोमर्स फॉर ब्यूटेन। द फर्स्ट वन, फोर कार्बन एटम हो गए, स्टेट चेंज, 10 हाइड्रोजन है। अब ये कार्बन एटम के पास एक बॉन्ड है, सेकेंड बॉन्ड यहाँ पे, थर्ड बॉन्ड यहाँ पे, फोर्थ बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ, चार बॉन्ड से कार्बन एटम भी कंप्लीट हो गया। यहाँ पे ऑलरेडी इस कार्बन एटम के पास दो बॉन्ड से, वन हाइड्रोजन हियर, वन हाइड्रोजन हियर। तो ये है हमारा फर्स्ट आइसोमर ब्यूटेन के लिए, जिसका हम लोग फॉर्मूला है C4H10। अब देखते हैं हम लोग सेकेंड आइसोमर कैसे लिख पाते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि चार कार्बन एटम्स हैं तो उसको हम लोग अलग तरीके से कैसे लिख पाते हैं, लेकिन हमारा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहना चाहिए। टू थ्री चार कार्बन एटम हमने लिख दिए हैं। नाउ लेट अस कंटिन्यू सैटिस्फाइंग द टेट्रावेलेंसी ऑफ कार्बन विद हाइड्रोजन। यहाँ पे कार्बन के पास एक बॉन्ड है तो तीन हाइड्रोजन एटम्स यहाँ पे आएंगे, तो ये कार्बन के चार बॉन्ड्स सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड्स हो गए। यहाँ पे कार्बन एटम के पास तीन बॉन्ड्स है तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन आएगा, यहाँ पे तीन और यहाँ पे भी वन टू एंड थ्री। सो इट कैन बी सीन क्लियरली दैट फर्स्ट आइसोमर कार्बन एटम, एज यू कैन सी इट इज ए स्ट्रेट चेन ऑफ कार्बन एटम्स, ओके, एंड द नेम ऑफ दिस आइसोमर इज एन ब्यूटेन। एन मीन्स नॉर्मल, नॉर्मल मीन्स स्ट्रेट चेन, स्ट्रेट चेन ब्यूटेन, एंड सेकेंड वन इज आइसोब्यूटेन। आइसो मीन्स ब्रांच, यहाँ पे एक कार्बन एटम ब्रांचिंग में है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड आइसोब्यूटेन। लेकिन दोनों स्ट्रक्चर्स के लिए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, दोनों का सेम है जो कि C4H10। दिस वे यू कैन राइट डाउन द आइसोमर्स फॉर ब्यूटेन एंड कैन ऑल्सो प्रैक्टिस राइटिंग डाउन द आइसोमर्स फॉर पेंटेन हेक्सेन, ओके, टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ आइसोमेरिज्म। ओके, हियर ऑल्सो एज यू कैन सी ऑल द कार्बन एटम्स देयर टेट्रावेलेंसी आर सैटिस्फाइड बाय सिंगल सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बिकॉज़ दे आर आइसोमर्स ऑफ अल्केन्स। अंडरस्टूड? सो नाउ इन द नेक्स्ट लेक्चर विल कंटिन्यू विद द डिफरेंट मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑफ alkanes, different methods of preparation of alkanes, and then finally the chemical reactions of alkanes which will end the chapter. So revise my notes properly. If you have any doubts from the revision questions, you can message me through campus care and clear your doubts. Okay, take care, we'll continue next time.